हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड स्टडी सर्किल चैनल में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के जूनियर असिस्टेंट 2019 के। जैसा कि प्री का रिजल्ट आउट हो चुका है, जो भी स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किए हैं प्री एग्ज़ाम को, उन्हीं से रिलेटेड ये इस टॉपिक पे बात होगी। जो भी उनके मन में डाउट्स होंगे वो सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद भी आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चैनल पे आपने पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। और दोस्तों यदि आप इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं हैं तो ये वीडियो आप स्किप कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि जूनियर असिस्टेंट 2019 का टाइपिंग कब तक होगा। तो दोस्तों आप मानकर चलें कि 1 महीना, यानी कि आज से अभी से 1 महीने मानकर चलें कि अभी टाइपिंग नहीं होने वाला है। और 1 महीने आपके पास पर्याप्त समय है। जो भी स्टूडेंट टाइपिंग यानी पहले से टाइप कर रहे थे तो उनके पास प्रैक्टिस के लिए पर्याप्त समय है। और जो स्टूडेंट एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिए हैं लेकिन टाइपिंग के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, उनके बारे में भी बताया जाएगा आगे चल के इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों आपके पास जितना इस एग्ज़ाम के लिए प्रैक्टिस करेंगे, जितनी एक्यूरेसी आपके 100% रहेगी, उतना ही बेहतर होगा। क्योंकि दोस्तों केवल प्री एग्ज़ाम क्वालिफाई करने से आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला नहीं है, ये बात आप अच्छी तरह से जानते होंगे। और उसके साथ ही दोस्तों आप ये भी जानते हैं कि इसमें एकेडमी के नंबर भी आपके जोड़े जाएंगे। जो भी उसका गुणांक रखा गया है उसको ऐड करके ही फाइनल रिजल्ट प्रिपेयर किया जाएगा। तो पूरी कोशिश आपकी ये रहनी चाहिए, जैसे कि आप कट ऑफ में यदि क्वालिफाई किए होंगे, जैसा कि जनरल कट ऑफ 42 पॉइंट कुछ गया है, तो यदि उसके आसपास में है तो आप इसको फाइनल सिलेक्शन तो मान ही नहीं सकते। क्योंकि कट ऑफ से यदि 4-5 नंबर ज़्यादा हैं तब तो ठीक है, लेकिन दोस्तों यदि आप टाइपिंग टेस्ट अच्छा देते हैं और पूरे मार्क्स उसमें आप गेन कर लेते हैं तो सबसे बेहतर है कि आप ये मानकर चलें। और उसके साथ ही दोस्तों आपको ये बात ध्यान रखना है कि आपके हाई स्कूल इंटर के मार्क्स भी अच्छे होने चाहिए, यानी फर्स्ट डिवीजन यदि हैं आपके दोनों तो ये मानकर श्योर चलें कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन किसी में सेकंड डिवीजन है तो फिर आपके पॉइंट नंबर से दोस्तों इसमें क्या है, प्री एग्जाम में 0.1 से भी स्टूडेंट इसमें छटे हुए हैं। तो कट ऑफ के आसपास रहने से कोई मतलब नहीं है। क्योंकि दोस्तों फिर इसमें यदि मान लीजिए खुशी जाहिर कर सकते हैं, लेकिन आगे आपको पता है कि इसमें कितने स्टूडेंट बुलाए जाएंगे, फिर स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद ही फाइनल रिजल्ट प्रिपेयर किया जाएगा। तो इस वजह से आप पूरी कोशिश कीजिए कि आपका टाइपिंग जो है बेहतरीन हो और वहाँ पे आपका परफॉर्मेंस अच्छा हो। और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कभी भी आप अपने घर पे टाइपिंग न करें। सबसे पहला चीज़, आप यदि एग्ज़ाम क्वालिफाई हैं और इस एग्ज़ाम को लेकर सीरियस हैं, आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए, इस एग्ज़ाम को निकालना है, तो आप किसी संस्था से जुड़िए, किसी कोचिंग सेंटर से जुड़िए जहाँ पे टाइपिंग आपको सिखाया जाता है। वहाँ पे आप इसका टेस्ट दीजिए, वहाँ पे अपनी स्पीड देखिए और ख़राब से ख़राब कीबोर्ड पे बैठिए कि वहाँ पे आप कैसा आप वहाँ पे परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो इस वजह से इस तरह से आप अच्छे परफॉर्मेंस देंगे और जो भी आपके अंदर हेजिटेशन होगा वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। क्योंकि दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर हॉल में आप ही नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट आपको एक ही साथ टाइप के लिए बैठाया जाएगा। और कुछ चीज़ें ऐसे भी होती हैं हेजिटेशन की वजह से हाथ काम नहीं करते हैं सही से। क्योंकि जब आपके सारे डाउट्स क्लियर नहीं रहेंगे, आप सही से उसको प्रैक्टिस नहीं किए रहेंगे, तो फिर कॉन्फिडेंस लेवल भी आपका डाउन हो जाता है। तो इस वजह से आप सही परफॉर्मेंस नहीं देंगे और फिर थोड़ी सी चूक की वजह से आप फिर आपको पता ही है कि वैकेंसी जो भी आती है, एक एग्ज़ाम में यदि आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो लगभग 2 से 3 साल 4 साल पीछे हो जाते हैं। तो रिजल्ट भी देखते ही हैं कितने सालों बाद आता है। तो इस वजह से सीरियसली इसको लीजिए और प्रैक्टिस जितना हो सके सारी चीज़ें छोड़ दीजिए, केवल प्रैक्टिस पे विशेष रूप से ध्यान दें। केवल प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। दोस्तों बात करेंगे उन स्टूडेंट के जो एग्ज़ाम तो क्वालिफाई कर लिए हैं लेकिन टाइपिंग अभी तक सीखे नहीं है, यानी तैयार नहीं है। तो दोस्तों कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि आप टाइपिंग ही नहीं तैयार कर पाएंगे, क्योंकि इसमें आपको पता है कि मंगल फॉन्ट पे हिंदी टाइपिंग वो भी 25 की स्पीड से और इंग्लिश आपका 30 की स्पीड से मांगा गया है। और आपके पास यदि ये मानकर चलें कि 1 महीने आपके पास समय है और 1 महीने आप दोनों टाइपिंग कर लेते हैं, यानी कि आप कंटिन्यू मेहनत करते हैं, तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। क्योंकि इसमें केवल कीबोर्ड जो है आपको उंगलियां प्रेस करनी रहती हैं और याद रहना चाहिए कि कौन सी उंगली दाबने से कौन सा वर्ड टाइप हो रहा है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, केवल ये जिस दिन लर्न हो जाता है, हाथ बैठ जाता है, तो आप इस चीज़ को सीख सकते हैं। और मैक्सिमम 1 महीने, कई स्टूडेंट के मन में डाउट होता है, भ्रम में रहते हैं कि 1 महीने में हिंदी कैसे सीखेंगे, इंग्लिश कैसे सीखेंगे। तो सारे खेल दोस्तों इसमें पूरा हाथ का ही है। यदि आपको की पे यदि आप हैंड रख लेते हैं और जहाँ पे आप सीखेंगे जल्दी जल्दी कवर कर लेते हैं, क्योंकि आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई भी करना है और टाइम भी कम है। तो इस वजह से आप जितना ज़्यादा इसमें केवल प्रैक्टिस ही करना है और जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, घर पे भी करें, यदि आपके पास सिस्टम हो, कीबोर्ड लाएं
और मोबाइल से यहाँ तक कि अब तो स्टूडेंट मोबाइल पे भी इसमें अडाप्टर लगा के कनेक्ट करके घर पे भी टाइपिंग कर लेते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास लैपटॉप ही हो तभी आप उसे टाइपिंग करेंगे, क्योंकि आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है। तो इस वजह से आप इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, यदि मार्क्स आपके अच्छे हैं तो दोस्तों इस डाउट में है कि एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाई होगा, तो टाइपिंग के लिए आप अभी भी सीख सकते हैं। बस ये क्या है कि आपको समय थोड़ा ज़्यादा देना है। कई स्टूडेंट 6 महीने सीख रहे हैं, 4 महीने सीख रहे हैं, उनके पास वो प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप कुछ भी नहीं सीखे हैं। लेकिन 15 से 20 दिन 25 दिन में आप सारी चीज़ें जान जाएंगे, तो केवल आपको प्रैक्टिस करना रहेगा। और पहली चीज़, आराम आराम से टाइपिंग करनी चाहिए, हड़बड़ा के कभी नहीं करनी चाहिए जिससे आपको गलत टाइप हो। और एक बार जैसे कि दोस्तों जब स्टार्टिंग में आप टाइपिंग करते हैं तो सही टाइप करें और पूरी कोशिश करें कि धीरे धीरे टाइप करें, लेकिन सही टाइप करें। क्योंकि दोस्तों यदि स्टार्टिंग में ही गलत टाइप करेंगे तो ये आदत बन जाती है, और जो आदत बन जाती है फिर छूटती नहीं है। तो इस बात का ध्यान देंगे और आप आराम से टाइप सीख सकते हैं। समय पर्याप्त है, 1 महीने 1.5 महीने, और इतने टाइम में आराम से आप 24 घंटे आपके पास होते हैं। 24 घंटे में यदि 6 घंटे 7 घंटे 8 घंटे टाइम देंगे टाइपिंग में, तो बड़े आराम से इसको सीख सकते हैं। इस पे यदि आप एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं तो आप इस बात पे ध्यान देंगे। और दोस्तों हिंदी में आपको कहना चाहूँगा कि मंगल फॉन्ट सबसे इजी है। मंगल फॉन्ट में सीखना समझ लीजिए स्टूडेंट को एक खेल की तरह होता है, बड़े आराम से इसको सीख सकते हैं। और इंग्लिश तो सभी के लिए कॉमन होता है, जैसे वो सामने वाला टाइप करेगा उसी तरह आप भी टाइप करेंगे। तो मंगल की कई लोग तो ऐसे भी होते हैं कि कई हिंदी में रेमिंगटन भी सीखे रहते हैं, गेल भी सीखे रहते हैं, कुर्ती देव भी सीखे रहते हैं, और मंगल भी सीखे रहते हैं। तो इस वजह से उनको भूलने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो फिर आदत पकड़नी पड़ती है। लेकिन आप नए हैं, तो आप नए फ्रेश स्टूडेंट हैं, तो बिल्कुल आप अच्छे तरह से इसकी टाइपिंग सीख सकते हैं। दोस्तों अगला सवाल है, क्या मेरा फाइनल सिलेक्शन होगा? तो दोस्तों इस पे आप ज़्यादा मत सोचें कि सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। जिस स्टेप पे आप हैं, जैसे कि आप टाइपिंग के स्पीड पे आ चुके हैं, स्टेप पे प्री एग्ज़ाम आप निकाल चुके हैं और आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, तो टाइपिंग टेस्ट के लिए आप प्रिपरेशन कीजिए और सारी चीज़ें छोड़ दीजिए। क्योंकि दोस्तों आप उसके आगे तक ना सोचे तो ही बेहतर है, क्योंकि फाइनल सिलेक्शन दोस्तों अभी फाइनल सिलेक्शन में बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं बाहर होंगे, क्योंकि 1403 ही स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा और लगभग हमें लगता है कि 13,000 के समथिंग कुछ स्टूडेंट को बुलाया गया है। जहाँ तक मैं याद कर पा रहा हूँ 13,900 कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको बुलाया गया, लेकिन 1403 ही स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। अब दोस्तों बात करते हैं, कई स्टूडेंट ऐसे भी होंगे इसमें एग्ज़ाम में कि उनके पास CCC की डिग्री नहीं है। तो ये बिल्कुल आप डाउट निकाल दें कि आपके पास CCC ना हो और उसके बावजूद भी आपका सिलेक्शन हो जाए, तो ये इम्पॉसिबल है, होगा ही नहीं सिलेक्शन। क्योंकि इनको केवल भगाना है स्टूडेंट को। आपके पास यदि डिग्री है इसके एडवर्टाइजमेंट के पहले की, और आप एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं, आपके मार्क्स बन रहे हैं, एकेडमी के नंबर जोड़ने के बाद आप उस चीज़ को जो भी उसकी क्राइटेरिया उसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद रिजल्ट जो तैयार होता है तो आपका DV में जो है आपको बुला लिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों यदि आपके पास CCC नहीं है तो फिर DV में आपको दिक्कत होगी, फिर आप इस सिलेक्शन से बाहर हो जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। और आपको जैसा पता है कि CCC केवल नीलेट वाला ही मान्य होगा, अदर कहीं इंस्टीट्यूट से बनवाए हैं आप, किसी भी संस्था से जुड़ के बनवा लिए हैं, तो वो प्राइवेट मान्य नहीं होगा। इसके लिए आप आयोग से जोर जबरदस्ती नहीं कर पाएंगे। यदि किसी थ्रू आप करवाते भी हैं, जैसे कि कई स्टूडेंट होते हैं सोचते हैं कि करवा लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता, फिर आगे चल के चेकिंग हो जाएगी तो फिर आपके लिए ही दिक्कत होगा। तो इस बात का ध्यान देंगे। एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिए हैं तो फिर भूल जाइए, CCC नहीं है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, टाइपिंग के लिए कितना समय दें? तो दोस्तों आपके प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, स्पीड अच्छा है, तो जाहिर सी बात है केवल आप प्रैक्टिस कीजिए 1 घंटे 1.5 घंटे। यदि मान लीजिए आपका हिंदी में टाइपिंग है 30-35 आप खींच दे रहे हैं, इंग्लिश में आप लगभग 35-40 खींच दे रहे हैं, तो आपको फिर कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है प्रैक्टिस करने की। केवल आप जितना जो रिदम आपका बना हुआ है उसी के अकॉर्डिंग चलें। लेकिन जिनके पास टाइम क्या बोलते हैं दोस्तों, आपको कहना चाहूँगा, जो टाइप कर रहे हैं और गलत हो रहा है, उनकी एक्यूरेसी सही नहीं है, तो उनके लिए विशेष रूप से मैं यही कहना चाहूँगा कि एक्यूरेसी पे ध्यान दें। एक्यूरेसी आपकी सही रहेगी और स्लो टाइप कीजिए, केवल स्लो रहे, आपके सही होने चाहिए 100 में 100, थोड़ा सा भी गलत ना हो। और आपको पता है केवल 5 गलती वहाँ पे माफ़ होती है। 5 गलती के बाद आप जब भी टाइप करेंगे तो फिर काउंट होने लगेगा। और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि इसका टाइपिंग कैसे होगा, कैसे कि मतलब पेपर देंगे या फिर ऑनलाइन मोड टाइप का होगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर मिलेगा,
और सॉफ्टवेयर में आपको टाइमर लगा दिया जाएगा और उसी सॉफ्टवेयर पे आपको टाइपिंग करना है। उसी में जब आप टाइप कर लेंगे तो फिर आपका उसी में शो कर देगा कितनी आपकी गलती हुई है और कैसी एक्यूरेसी है, सारी चीज़ें वहाँ पे आपको दिखाई देंगे। क्योंकि पहले क्या होता था, जब टंकड़ पे होता था मशीन पे, तो फिर वहाँ पे आपको पेपर दिया जाता था, फिर उसको फोल्ड करके उसमें सेट करके फिर आपको टाइपिंग करवाई जाती थी। लेकिन फिलहाल के आज के डेट में ऑनलाइन सिस्टम है, उन सभी के पास सॉफ्टवेयर होते हैं, वो इंस्टॉल रहते हैं पहले से ही। और जाएंगे तो आपको सबसे पहले ही आपको 5 मिनट दिया जाएगा कि आप पहले चेक कर लीजिए कि आपका सिस्टम सही है कि नहीं, कीबोर्ड सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। और आप जहाँ पे जिस इंस्टीट्यूट से आप पढ़ रहे होंगे, जहाँ से कोचिंग कर रहे होंगे, तो वहाँ से आपको वर्ड मिलता है, जिससे उस वर्ड को प्रेस करने के बाद सारी कीज़ पता चल जाती हैं कि कौन से कीज़ वर्क कर रहे हैं या फिर कौन से कीज़ वर्क नहीं कर रहे हैं। तो वो कीज़ प्रेस करके वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। फिर आप बता सकते हैं कि इस कीबोर्ड में ये दिक्कत है या फिर नहीं दिक्कत है, हम प्रिपेयर हैं। फिर आपका स्टार्ट होता है और टाइमर के हिसाब से आपको वो टाइपिंग करवा लिया जाता है। केवल 5 मिनट का समय में आपका सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली जाती हैं। उसके पहले जो भी डॉक्यूमेंट के लिए आपके एडमिट कार्ड या फिर जो भी डॉक्यूमेंट आपको मांगा जाता है वो सारी चेक हो जाती हैं। और दोस्तों लास्ट में केवल यही कहना चाहूँगा कि जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही बेहतर होगा। केवल सारे समय आप इस एग्ज़ाम में लगा दीजिए, और यदि आप अदर एग्ज़ाम की भी तैयारी करते हैं तो उन सब पे भी समय दीजिए, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास प्रैक्टिस करने के लिए टाइम होना चाहिए। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके अंदर सुधार होगा। कोई भी डाउट्स हो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए चैनल पे बने रहिए।